हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F34 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा, ये वाला। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए, अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को जो है बंद करके रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है ना, एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है फ़ोन का, इसे भी आपको बंद कर देना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है, तो साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा देना है, ठीक है ना। तो ये जो मैंने 3 सेटिंग आपको बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन्हें आपको जो है ना बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, ठीक है। फालतू के समय आपको इन्हें बंद करके रखना है, तीनों सेटिंग को। अब देखिए दोस्तों, अब जो है आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है, हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कई बार पता नहीं लगता है कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी यहाँ पे अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी हमारे फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल्स डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। इसलिए मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथ से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों, अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा, सबसे ऊपर की साइड आपको ये ऑप्शन मिलता है सर्च आइकन का, इसे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट टाइप करना है, तो आपको इस वाले पेज पे ये नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होगा रीसेट का, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।